हे गाइस, मिंत्रा से कुछ पार्सल आए हैं, साथ में अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सबसे पहले निकले ये कार्टन लंदन की स्लीपर्स, ब्लैक कलर सबके साथ चल जाता है। घर के स्लीपर्स चाहिए थे, ये मंगवा लिए, काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पे मिल गए। देन एक और बॉक्स था, इसमें आई एम नॉट श्योर कि क्या था, बट इसमें निकला एक लाइनर, लैक्मे का जस्ट जर्नल आई लाइनर। देन मैंने मंगवाया था एक वॉलेट। मेरे पास सारे बड़े बड़े वॉलेट्स हैं, मुझे एक मिनी वॉलेट चाहिए था जो मेरे स्लिंग बैग्स में भी आ जाए। सो आई हैव गॉट दिस फ्रॉम वैन ह्यूजन, मेरा काफ़ी अच्छा और फेवरेट ब्रांड है ये, और एलन सोली, इनके बैग्स बहुत अच्छे होते हैं। और इसमें 6-7 कार्ड होल्डर्स की जगह है। देन एक अलग से चेन पॉकेट है जिसमें आप अपने कॉइन्स वगैरह रख सकते हो, और एक अलग से पॉकेट है जिसमें आप अपने कैश वगैरह रख सकते हो। दिस वॉज फॉर 1500, बट मुझे काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पे मिल गया था। एंड या दैट्स इट गाइस।